नमस्कार दोस्तों, महर्षि आयुर्वेद में आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दियाँ आते ही जुखाम, खांसी व सर्दी लगना आम बात हो जाती है और अगर इन्हें ठीक करने के लिए समय पर दवाई व परहेज ना किए जाए तो ये एक भयानक बीमारी का रूप ले लेती है। ना कुछ अच्छे से खाया जाता है, ना कुछ अच्छे से पिया जाता है, बोलने में कठिनाई होती है, चैन से सोया भी नहीं जाता है। अलग अलग जगह से इलाज करने पर भी फर्क नहीं पड़ता है और साथ में रुपए भी खर्च हो जाते हैं। आज जो नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूँ वह नुस्खा पुरानी से पुरानी खांसी को भी कुछ समय में ही ठीक कर देता है। तो फिर अगर आपको मामूली खांसी या जुकाम सर्दी है तो यह नुस्खा आपकी समस्या को और भी जल्दी ठीक कर देगा। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको हिंगोट व शहद की आवश्यकता पड़ेगी। हिंगोट का पेड़ आपको पहाड़ी क्षेत्र, जंगलों के आसपास, सड़क के किनारे व मंदिरों के आसपास आसानी से मिल जाएगा। हिंगोट की अधिक जानकारी के लिए ऊपर दिए गए आई बटन के लिंक पर क्लिक करें। दोस्तों, आपको हिंगोट का फल लेना होगा, हरा या सूखा हुआ जैसा भी मिल जाए। फिर आपको इसे तोड़कर अंदर से गिरी निकालनी होगी। यह आसानी से नहीं टूटेगा। इसे तोड़ने के लिए किसी भारी चीज का प्रयोग करना होगा। जब इसके अंदर से गिरी निकल जाए तो गिरी के ऊपर से छिलका उतार दे और गिरी की चटनी या बारीक चूरन बना ले। आपको हिंगोट के अंदर निकली गिरी की आधी मात्रा का सेवन शहद के साथ करना है, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले। अगर आपको ज़्यादा पुरानी खांसी है जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही है तो उसमें आप इसे 4 समय खाएं, सुबह, दोपहर, शाम व रात में। साथ ही जिन परहेज को डॉक्टर खांसी, सर्दी व जुकाम के दौरान बताते हैं उन पर जरूर अमल करें। हिंगोट की गिरी की 1/4 मात्रा का सेवन शहद के साथ आप बच्चों को भी करा सकते हैं। हिंगोट की गिरियों को निकालकर सुखाकर चूर्ण बनाकर बंद डब्बे में अपने पास रख सकते हैं और समय आने पर इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सावधानी के लिए बताई हुई मात्रा से ज़्यादा का प्रयोग ना करें। बाकी हो सके तो अपने वैद्य से भी एक बार सलाह जरूर ले ले। दोस्तों, सर्दी, खांसी व जुकाम पर बताया हुआ मेरा ये नुस्खा अगर आपको अच्छा लगा हो और आगे भी आप ऐसी ही जानकारी पाना चाहते हैं तो महर्षि आयुर्वेद चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए।